आधार आहे आणि हा वारकरी संप्रदाय महाराष्ट्राचा आधार आहे आणि या वारकरी संप्रदायाच्या भक्ती सोबत शक्तीची विजयाच्या मार्गावरती वाटचाल करायची आहे अजून पर्यंत जे झालेलं काम आहे ते थोडं आहे याच्यापेक्षा फार अधिक घडवायचं आहे आणि ते घडवण्याकरता आपण ज्ञानेश्वर माऊलींना साखर घालतो आणि माऊली आपल्याला आदेश करतायत आगे बडो पढ़ते रहो विजयी भव विजयी भव विजयी भव भारत माता की ज्ञान देवुंगा ज्ञान

you uh -huh. धन्यवाद सर्वानी तुम्हारे एक जोरदार टाया अभिनंदन जोरदार चालियो से अभिनंदन भारत माता की गीता माता की, की। अद्भुत तो नाद ब्रह्म सुना हमने हमारे यहाँ शब्द को ब्रह्म कहा गया और इस शब्द में हमने ब्रह्म की अनुभूति तो की की भक्ति की साक्षात अनुभूति की मैं बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ इस के पूरे बालकों का जिन्होंने अद्भुत वातावरण को यहाँ पर भक्तिमय बना दिया और इस नारायण के सबको नाद स्वरूप से गुंजायमान मान किया मैं कार्यक्रम के अभी कड़ी में परम पूज्य स्वामी जी के सत्कार की चर्चा वाले इस गीता पाठ और मजुकनाथ प्रति के चार सतर्थियों से प्रार्थना करता हूँ कि वो मंच पर आकर परम पूज्य स्वामी जी महाराज के जन्मत्व पर उनका शिक्षा करना चाहते हैं वो करें अदरणी हरिभक्त नारायण देवदास महाराज पांड्य अदरणी हरिभक्त नारायण कैलाश पुराठे

और उन दीपकों को हम इस पवित्र इंद्राणी नदी में धीरे धीरे प्रवाहित करेंगे तो जब मंच से सूचना आए तब आपको ये करना है और बाकी सब लोग उस आरती के दर्शन करेंगे मंच से भी आरती होगी उसका भी दर्शन हम करेंगे तो जब मंच से सूचना आए तब आपको धीरे धीरे वो दीप प्रवाहित करने होंगे आप सबने घेर लिया तो पीछे कैमरे में कुछ फोटो नहीं आएगा पंडरीनाथ भगवान की मौली ज्ञानेश्वर महाराज की जगदगुरु संत तुकार महाराज की सतगुरु जोग महाराज की आइए आप सभी लोग कृपया अपने स्थान ग्रहण करें अब समय है बस आ, मैं प्रार्थना करूंगा बालकों से कि उन स्वर को शांत करें क्योंकि अब संत स्वरों की बारी है और हम संतों के वचन सुनने को आतुर आतुरे हमारे बीच में आज बहुत सारे संत हैं लेकिन आठ बजे से हम लोगों को रामायण महाराष्ट्र भी देखना है इसलिए आज हम संक्षेप में केवल कुछ आशीर्वचन ग्रहण करेंगे तो मैं प्रार्थना करूंगा कुछ चरणों में कि वो अपने आशीर्वचनों से हमको प्रकाश करें मैं मैं परम श्रद्धेय प्रातः स्मरणीय प्रातः वंदनीय परम पूज्य सर्व मुला विनंती ए मृदंग पुरी वाजू ना आता ए वाजू ना आता बड़ा को मृदंग वाजू ना सर्वान विनंती राजेंद्र ना जी महाराज के चरणों में प्रणाम करता हूँ महाराज जी के चरणों में नमन करें नित बारंबार महाराज जी के चरणों में नमन करें नित बारम्बार स्वागत करते हृदय से हम के पालनहार हमारे मंच का किया उद्धार प्रदान करे आशीष हमें हम हमें अब करे हम आपका आभार इस इंद्रियाणी के पवित्र तट पर हम परम सत्य आदरणीय राजेंद्र जी महाराज से प्रार्थना करते हैं कि वो दो शब्दों में कुछ बालकों का आशीर्वाद प्रदान करें अधिक प्रवचन का समय नहीं हम तो सुनना आपको बहुत चाहते हैं लेकिन आज कुछ शब्दों से हमको कृतार्थ करें और बालकों का आज जो गीता पठन हुआ और रुद्रनाथ के लिए हम जागे बसा अरे कोई वाजो ना कथो मिनट आप स्थान ग्रहण करें हम परम श्रद्धेय स्वामी जी महाराज के प्रवचन सुनेंगे स्टैंड गीता पाठ वाले स्टैंड सर्व विद्यार्थी जागावरती बसायचे आदरणीय गुरुवर्य शांती ब्रह्म मारुती महाराज कोरेकर बाप आपल्याला प्रहलाद नारद परशर पुंडरीक सर्वांनी खाली बसा इथर्ले मंडळ यासार आरती होणार आहे सुशोौन कवीष्म गाल्व्या रुक्मांग वशिष्ठ विभीषण सर्वांनी खाली बसा खाली बसा निनन परम भागवत नममी छाकुभ्य पिता सिंहभ्यव पति पावेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नम श्रीगनेश्वर भगवान जगदगुरु श्री तुकार गुलाबराय संत श्री योग महाराज की, की। परम पूज्य स्वामी जी महाराज की श्री गीता भक्ति अमृत महामहोत्सव की परम पूज्य श्री बाबा महाराज की सब संतन की महातीर्थ क्षेत्र श्री आलंदी धाम की इंद्रायणी गंगा माता की जय जय श्री राधे जय जय श्री सीता रा महादे हरीशरण परमपविंद्रायणी तत्पर भगवत स्वरूप ब्रह्मस्वरूप श्री ज्ञानेश्वर माउली की संजीवन समाधि की सन्निधि में उनकी भावमयी सन्निधि में, में परम श्रद्धेय प्रातस्मरणीय पूज्य स्वामी जी महाराज की मंगलमयी उपस्थिति में एवं वारकरी शिक्षा संस्थान के वर्तमान मार्गदर्शक आचार्य पूज्य श्री मारुति बाबा जी की पावन सन्निधि में हम आप सब आज गुप्त नवरात्रि के प्रथम दिवस में माघ शुक्ला प्रतिपदा को ऐसा अद्भुत अनुपम आनंद प्राप्त कर रहे हैं कि हमारे सौभाग्य को देख करके के देवता भी तरस रहे हों इन छोटे से छोटे बालकों से लेकर किशोर एवं प्रौढ़ बालकों तक सुंदर मृदंग ताल के सहित जय जय राम कृष्ण हरी ज्ञानों व तुकाराम का उद्घोष श्रवण करके आज ऐसा लगता है कि जो जो लोग कलयुग की विभीषिका से भयभीत हों उन्हें इंद्रायणी के तट के इस दिव्य दृश्य का दर्शन करना चाहिए आज इतने वैष्णवों का दर्शन करके भगवान नाम संकीर्तन से दसों दिशाएं गूंज रही हैं ऐसे दिव्य वातावरण का दर्शन करके लगता है कि संसार में अन्यत्र भले ही नहीं कलयुग हो पर आज इंद्राणी के तट पर आलिंदी धाम में कलयुग नहीं है कौमार तो आचरित प्राज्ञो भरमान भाग, भागवता दुर्लभ मानुषम जन्म तथ्य ध्रुव मर्मदम प्रहलाद जी की इस उक्ति का कहीं दर्शन होता है, वह आलंदी धाम में होता है कुमार अवस्था से ही भागवत धर्म की शिक्षा आप सबको प्राप्त होती है संकीर्तन की शिक्षा आप सबको प्राप्त होती है ज्ञानेश्वरी हरिपाठ तो की गाथा ऐसे ऐसे दिव्य संतों की वाणियों की शिक्षा आपको प्राप्त होती है आप सब निश्चित बड़े भाग्यशाली हैं और आप सबका मंगलमय दर्शन करके इस दिव्य नाद ब्रह्म का और संकीर्तन का श्रवण करके हम भी अपने आप को कृतकृत एवं धन्य अनुभव कर रहे हैं कल हम लोगों ने एक नाटक देखा अतीत वर्तमान और भविष्य लेकिन हम अपने गौरवशाली अतीत का स्मरण करें और वर्तमान में इस वर्तमान को देखें तो यह बात सुनिश्चित है कि हमारा भविष्य भी बहुत उत्तम है क्योंकि यहाँ एक एक बालक का निर्माण नहीं हो रहा है इन बालकों के रूप में असह्य ध्रुव प्रहलाद का निर्माण हो रहा है यही इस राष्ट्र का भविष्य है आप सबका खूब मंगल हो और आप सबके द्वारा समग्र धरती पर वैविक सनातन धर्म का ध्वज पहरा दिया जाए इसी कामना के साथ हम श्रद्धे स्वामी जी के चरणों में वंदन करते हुए प्रार्थना करते हैं कि वे अपना मंगल में आशीर्वाद हम सबको प्रदान करें योगेशम सच्चिदानंदम वासुदेव प्रियम धर्मसंस्थापक नीरम कृष्ण मध्ये जगद्गुरु भगवती इंद्रायणी मातेच्या तीरावर आज या ठिकाणी जो कीर्तनाद आपण श्रवण केला वादनाच अध्यात्मामध्ये कुणाला अत्यंत मोठ उपयोग करून घेऊन आपलं जीवन अधिक प्रभावी करता है तो साधन प्रभावी करता है तो या तो बात दर्शन के उत्तम दान का ठाम लोकर आध्यात्मिक हो सकता है असल शास्त्राना मंडल में वीणा वादन कपट जहाँ शुद्ध जाति विचार रहा तारक नष्ट अब से न मोक्ष मार्ग में निकल चुकी ये यात्रा के स्मृति का वाक्य है मानव जी या ठिकाणी दोन प्रकारचे नाद आपण पाहिले एक शब्दात्मक आणि नादात्मक अशा प्रकारची उपासना आहे अकरा हजार विद्यार्थ्यांनी भगवद्गीतेचा एक अध्याय कंटक म्हणून आणि स्वाध्याय माऊलींची आराधना केली आणि एक हजार आमच्या विद्यार्थ्यांनी आपल्या ना मृदंग तारातनं माऊलींची नादोपासना केली हे दोन्ही नाद आपल्याला काय सांगतायत हे दोन्ही नाद संपूर्ण देशाला एक कंठरवान घोषणा करून सांगतायत की भगवान रामराया आपल्या स्थानावरती विराजमान झाले आणि युगाचं परिवर्तन झालेलं आहे आता रामराज्य येत आहे आणि इथल्या या नवीन पिढीतल्या या बालकांनी आपल्या कृतीनं आणि आपल्या वादनानं आणि आपल्या कंठातून गीता गाऊन हे सिद्ध करून दिलं की आता नास्तिकतेला आव्हान आहे आता भोगवादाला आव्हान आहे आता सगळ्या कुत्रकांना आव्हान आहे या सर्वांच्या मात करून आमचा सनातन धर्म पुन्हा सगळ्या जगामध्ये नाच आहे आणि त्या जगामध्ये पोचणाऱ्या सनातन धर्माचं आणि आमच्या संपूर्ण वैदिक संस्कृतीच्या क्षेत्राचं मूळ आळंदी पीठामध्ये आहे आळंदी हे त्याच मूल स्थान आहे आपली वैदिक परंपरा आपली संस्कृती वैदिक आहे आणि त्यामुळे आता वेळ नाही आहे पण एक रहस्याची गोष्ट सांगतो तुम्हाला लोकांना टिळक त्यांना आपला गुरु मानत असत असे पूज्य अण्णासाहेब पटोधन महाराज ते स्वामींचे भक्त होते आणि त्यांना अप्रबुद्धांनी विचारलं आळंदीचे स्वामी म्हणजे दुसरी होती म्हणजे स्वामी सुद्धा तर ता ताऊश असून सुद्धा ते आळंदीत कायम राहिले तेव्हा लोकमान्यांचे गुरु असलेल्या अण्णासाहेब पटोधनांनी हे सांगितलं त्यांना हे ठाऊक होत की येणाऱ्या शतकामध्ये वेदांचा आणि वैदिक संस्कृतीचा उद्धार आळंदीतून होणार आहे म्हणून ते आळंदीला येऊ हे तुम्हाला त्यांच्या मित्रांनो संपूर्ण देशाला खरा खरा, खरा आधार आहे तो दरोबाब तुकारामांचा आणि छत्रपती शिवाजी महाराजांचा महाराष्ट्र मेला तरी राष्ट्र मेले महाराष्ट्र मेला तरी राष्ट्र मेले मराठ्या विना राष्ट्र गाडा न चाले खरा महाराष्ट्र आधार या भारताचा महाराष्ट्र आधार या भारताचा महाराष्ट्र भारताचा आधार आहे आणि हा वारकरी संप्रदाय महाराष्ट्राचा आधार आहे आणि या वारकरी संप्रदायाच्या भक्ती सोबत शक्तीची आराधना आरंभ झालेली असल्यामुळे आता पुढे आपल्याला विजयाच्या मार्गावरती वाटचाल करायची आहे अजून पर्यंत जे झालेलं काम आहे ते थोडं आहे याच्यापेक्षा फार अधिक घडवायचं आहे आणि ते घडवण्याकरता आपण ज्ञानेश्वर माऊलींना साखळं घालतो आणि माऊली आपल्याला आदेश आगे बडो आगे बढो विजयी भव विजयी भव विजयी भव भारत माता की बहुत बहुत आवाज स्वामीजी महाराज आभार प्रदर्शन के लिए गीता परिवार के दृष्टि श्री प्रदीप जी राठी को आमंत्रित करता हूँ कि वो आए और इस कार्यक्रम का बना भराबर दर कांगा मिले दानी भरती दान राजा

Please. Mm -hmm. गोष्टी महाराज हे यूट्यूब चॅनल आजच सबस्क्राईब करा बेल आयकॉनवर क्लिक करा शुद्ध सांप्रदायिक चाली कीर्तन प्रवचन कथा पारायण, असे वारकरी संप्रदायाशी संबंधित व्हिडिओ पहा आपणही पहा आणि इतरांनाही आग्रहपूर्वक सांगा